नमस्कार एंड गुड इवनिंग टू ऑल दी व्यूअर्स टू दिस प्रोग्राम. दिस इज़ अ स्पेशल प्रोग्राम विच हैज़ बीन स्टार्टेड फॉर द एडमिशंस फॉर जनवरी 2022. एज मेनी ऑफ द एग्जिस्टिंग लर्नर्स आर अवेयर, इंदिरा गांधी नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी कंडक्ट्स एडमिशन ट्वाइस इन द ईयर. फर्स्ट session is January session and the other session is July session. Of course, July session is the main session because most of the learners who complete their board examinations, they approach us, and even the university examinations, particularly at the undergraduate level, they are conducted in the month of March, April, May. So they also come, but many of the students, those who could not take admission for July cycle, they come and take admission in January cycle. So this is the only institution in the entire country which conducts admission twice in a year, one in January 20 or January cycle, and the other one is July cycle. So today we will be talking about the admission cycle of January 2022. Before I talk about the program offerings during the July cycle and January cycle, I would just like to inform all our viewers that Indira Gandhi National Open University was established by an act of parliament, and its establishment heralded a new era in the educational landscape of the country. And the Open University was conceived as an innovative, effective and a sensitive promoter of lifelong learning in a fast changing and developing society like ours. And during the last almost about 36 years of our functioning operations, you know, we have been able to redeem these expectations in a substantial measure. The university has accomplished the status of being the largest university system in the world, with a cumulative strength of more than 35 lakh learners. And the same number we have in the form of the alumni, those who have passed out, have completed the degree and diplomas from the university. So we have a huge family of more than 70 lakh students, more than 7 million students, those who are enrolled for various programs, those who have completed various programs of study, and this number is steadily increasing. The only objective is to provide the opportunities of higher learning, higher education to one and all in a seamless manner, without any problem, without any constraints to anyone. And particularly during the pandemic of COVID-19, we have tried to transform the system of delivery mechanism in such a manner that the students are put to the minimum disadvantaged position in terms of physically visiting the study center or the regional center or the university. Everything has been made online, right from the word go, whether taking admission to a particular program of study, confirmation of admission, allocation of the student to a particular study center, then conduct of the online counseling session or teaching sessions, the practicals, submission of the assignments, then filling up of the examination form. Examination, of course, yes, because we are catering to a vast heterogeneous body of learners spread all across the country. Obviously, then the number is such that not everybody is having access to the internet facility. So just to maintain uniformity, we have been maintaining and conducting the examination through pen and paper mode, and taking all the precautionary measures. So that is one major activity where we are still doing it in face-to-face mode. Maybe in times to come, certain changes are brought about in this also, and those opting for online can be given the opportunity, provided there are sufficient number and the infrastructural facilities are made available at the respective location. Until that time, till the examinations, all the activities, they have been made online. And whether you are in Delhi or outside Delhi,
we are providing all facilities and support in the form of the online learning and online academic support to the learners. As I mentioned earlier, this university, which was established by a special act of parliament, has enabled us to reach out to every segment of the society, be it differentiation in terms of the age, region, religion, background, or majority of the learners being educationally disadvantaged, and still more, those who come from the disadvantaged economic situations. They are the major category of the learners, those who are continuously enrolling with us, and they have been accomplishing their long cherished desire and dream of completing their program of study through any institution, and of course through Indira Gandhi National Open University. And this is where IGNU has been providing a very potent platform to all such learners to provide the opportunities of learning. One of the unique features which I would like to inform to all the learners about the Indira Gandhi National Open University system is that it is learner centric. All the activities, they revolve around the learners, and this is what is the meaning of the connotation learner centric, that whether it is conceptualization of a program, design and development of a program, or the program delivery, everything is done keeping in view the learner as the focal point, and they are the ones who are our main stakeholders. And that is why, you know, the university has been doing these activities or undertaking these activities, providing best possible support, whether it is the academic support or other required support which helps them in completion of the program. All activities are designed and they are revolved around the learners like you or anybody else, whosoever is desirous of getting associated with IGNU for pursuing their higher program of study. As on date, the university is offering more than 250 programs of study, starting from awareness level program, certificate level program, advanced certificate, diploma, postgraduate diploma, bachelor's degree, master's degree, MPhil, going up to the level of the PhD. So this is what is the total program offering of more than 250 programs. And keeping in tune with the changing times again, and also keeping in tune with the new education policy of 2020, many of the programs which are now being offered by the university, they have been made online. As on date, more than 24 programs of study at the master's level, at the bachelor's level, at the diploma level, at the certificate level, they are all offered online. And the students need not to go anywhere, right from the time of taking admission till the completion of the program. Every possible support is being provided on the online platform. The study material is digitized, is available for the online learners. And also the other academic support, whether in terms of the counseling support or teaching support, conduct of practicals wherever they are, or any other support which is required in the completion of the program, they're all provided online. But apart from this, the other open and distance learning mode programs, they're also more or less the same, you know, because many of the ODL programs which have been now made online, the only differentiation is that online program, all possible support would be provided online, whereas in the ODL program, it could be little bit of offline as well. But still, because of the changing situation, the major support and major component is that of the online only. And for those who are desirous of improving their academic qualification, their professional competencies, their skills, we always invite them, we always encourage them to take admission in any program of study, whatever they feel.
As of now, the university is offering more than 44 master degree programs. More than 44 master degree programs, and many of them are in the new areas, in the niche areas, whether it is gender and development, environment and sustainable development, or else it is social work or counseling and family therapy. All these are all the emerging areas we are offering the programs. The program listing could be seen on the website of the university. So at the level of the bachelor's, we are offering as of now more than 25 programs of study. At the diploma, including the postgraduate diploma, about 55 programs are being offered by the university. And certificate level program, they are 46 programs of study. So the bouquet of programs is such that it caters to the requirement of every possible individual. And an individual thinks about it, one gets the type of the program one is looking forward to. And the best part is that the inbuilt flexibility that has been provided for our programs to the learners. Say, for example, there is no rigidity in terms of the pre-entry qualification. There are certain set criteria for taking admission to a particular program, whether it is at the master level or at the bachelor's level or diploma level or certificate level. Simple pre-entry qualification has been done. Agar master degree mein lena hai to kisi bhi bachelor degree ka hamare yahan pe sciences ko chhod karke jisme thoda sa ye prerequisite ho jata hai ki bhai agar aapko bsc mein admission lena hai to aapke paas 12th standard mein science ka background hona zaruri hai tabhi aap science aage padh payenge. Lekin uske alawa baki anya jitne bhi vishay hain un sabhi mein kisi prakar ka kahin pe koi वो रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि सोशियोलॉजी वाले स्टूडेंट को बीए लेवल पे सोशियोलॉजी ही पढ़ना है. नहीं, कोई भी स्टूडेंट, चाहे वो इकोनॉमिक्स का हो, पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का हो, हिस्ट्री का हो, या साइंस का स्टूडेंट भी अगर सोशियोलॉजी मास्टर लेवल पे करना चाहता है तो कर सकता है. इसी प्रकार से हिस्ट्री है, इसी प्रकार से इंग्लिश है, इसी प्रकार से हिंदी है. तो कोई इस प्रकार की रिजिडिटी नहीं है, ये फ्लेक्सीबिलिटी है. तो प्री एंट्री क्वालिफिकेशन में और कोई परसेंटेज बार हमने नहीं रखा. एक यूनिक इनिशिएटिव और एक यूनिक लेवल ऑफ प्रोग्राम जो यूनिवर्सिटी ने अभी लॉन्च किया है वो है एमबीए का कार्यक्रम. एमबीए का कार्यक्रम जो पहले हमारे यहाँ पे ढाई वर्ष का हुआ करता था और जिसमें एडमिशन के लिए एंट्रेंस एग्जामिनेशन की आवश्यकता होती थी, उसको अब हम लोगों ने कंडोन कर दिया है. अब ये दो वर्ष का कार्यक्रम हो गया है, सेमेस्टर वाइज इसको कर दिया गया है और नंबर ऑफ कोर्सेज को थोड़ा सा बढ़ा दिया गया है सो दैट इट फिट्स टू द क्राइटेरिया. जैसे किसी अन्य विश्वविद्यालय में एमबीए दिया जाता है दो वर्ष के लिए, एग्जैक्टली उसी लाइंस पे हमने इसको कर दिया है. और कंटेंट वाइज वो उतना ही रिग्रेस है, टाइम्स आई वुड से कि इट इज मोर रिग्रेस. बट एंट्री क्वालिफिकेशन वही सिंपल ग्रेजुएशन का हमने रखा हुआ है कि आपका ग्रेजुएशन होना चाहिए, 3 साल का ग्रेजुएशन होना चाहिए और बाकी डिटेल्स जो हैं आप उसके अंदर देख करके वो कर सकते हैं और कोई एंट्रेंस एग्जामिनेशन इसमें नहीं है. इसी प्रकार से अन्य जो कार्यक्रम है, तो ये जो फ्लेक्सिबिलिटी है, एक तो ये प्री एंट्री क्वालिफिकेशन की हो गई. दूसरी फ्लेक्सिबिलिटी हम लोग जो देते हैं अपने कार्यक्रमों में वो ये है कि मिनिमम और मैक्सिमम ड्यूरेशन का हम लोग डिस्टिंग्विश करते हैं. मिनिमम ड्यूरेशन की, मिनिमम समय में कब हम कोई कार्यक्रम पूरा कर सकते हैं. जैसे सर्टिफिकेट लेवल का जो प्रोग्राम है उसका मिनिमम ड्यूरेशन 6 साल का है और 6 महीने का है, सॉरी. इसी प्रकार से डिप्लोमा 1 साल का है, बैचलर्स डिग्री 3 साल का है, मास्टर डिग्री 2 साल का है. लेकिन ODL को देखते हुए, ओपन एंड डिस्टेंस लर्निंग सिस्टम को देखते हुए, हमने ये फ्लेक्सीबिलिटी रखी हुई है कि 6 महीने का कार्यक्रम जो है वो 2 वर्ष में हम पूरा कर सकते हैं. 1 साल का जो कार्यक्रम है वो 2 साल 3 साल जैसा जो कार्यक्रम है उसके अनुरूप वो पूरा किया जा सकता है. 3 वर्ष का जो जो कार्यक्रम है वो 6 वर्षों में पूरा किया जा सकता है. 2 वर्ष का जो कार्यक्रम है वो 4 वर्ष या 5 वर्ष में, वो कार्यक्रम के अनुसार वो वेरी करता है. वो जो पर्टिकुलर प्रोग्राम है उसको आप देखिएगा जरूर, तो उसके अंदर ये फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है.
तो ये जो इनबिल्ट फ्लेक्सिबिलिटी है इसमें किसी प्रकार का हम लोग वो नहीं करते, हमारे सिस्टम में किसी प्रकार का आयु की रिस्ट्रिक्शन, एज रिस्ट्रिक्शन नहीं है। हमारे यहाँ पे स्टूडेंट्स 16 साल, 17 साल, 18 साल से लेकर के 80, 90 वर्ष तक की आयु के लोग हमारे यहाँ पे एनरोल होते हैं, जब तक कि आदमी मानसिक रूप से, शारीरिक से सक्षम अपने को पाता है कि हाँ मैं ये क्वालिफिकेशन अर्न कर सकता हूँ, एडमिशन ले सकता है। और हमारे लिए हम लोगों ने सबके लिए ये द्वार खोले हुए हैं कि कोई भी व्यक्ति किसी भी अवस्था में, किसी भी आयु में अगर एडमिशन लेना चाहे तो वो ले सकता है। तो ये एक दूसरी फ्लेक्सिबिलिटी है। तीसरा इसके अंदर ये होता है कि हमारा जो कार्यक्रम है आप अपने पेस, स्पेस और ड्यूरेशन में कर सकते हैं। अपने पेस वाली जो बात हमने बताई और स्पेस वाली जो बात बताई और ड्यूरेशन की, कि वो जो 6 महीने का कार्यक्रम, सर्टिफिकेट लेवल का कार्यक्रम है वो आप 2 साल में कर सकते हैं, 1 साल का कार्यक्रम 2 साल 3 साल में कर सकते हैं, ऐसे जो ये है। तो ये आपका अपने पेस, स्पेस और ड्यूरेशन में। तो बहुत सारे जो स्टूडेंट्स हमसे जुड़ते हैं, बहुत सारे जो लर्नर्स हमसे जो जुड़ते हैं वो मोस्टली एम्प्लॉयड होते हैं, कहीं पे एंगेज्ड होते हैं, तो इस वजह से वो लोग रेगुलर पढ़ाई चाहते हुए करना भी नहीं कर पाते हैं। तो उनको ये फ्लेक्सिबिलिटी रहती है कि भाई आप इसको अपने समय के अनुसार, अपने शेड्यूल के अनुरूप आप कार्यक्रम को एक नियत समय में आप उसको पूरा कर लें। अगर उसमें नहीं हो पाता है मिनिमम ड्यूरेशन में तो मैक्सिमम ड्यूरेशन को हमने डिफाइन कर दिया है। इसके साथ साथ में इंदिरा गांधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय एकमात्र ऐसा विश्वविद्यालय है पूरे देश का जिसका कि कार्य क्षेत्र पूरा देश है। चाहे आज आप दिल्ली में रजिस्टर्ड हैं तो कल को किसी वजह से, कार्य की वजह से आपका ट्रांसफर हो जाता है, आपके फैमिली में पेरेंट्स का हो जाता है, हस्बैंड का होता है, वाइफ का होता है, किसी का भी मतलब ट्रांसफर हो जाता है, तो आप बिना किसी व्यवधान के, विदाउट एनी इंटरप्शन, यू कैन कंटिन्यू योर स्टडीज अनइंटरप्टेडली। वी हैव ए नेटवर्क ऑफ 67 रीजनल सेंटर्स, आउट ऑफ विच 56 रीजनल सेंटर्स आर लोकेटेड इन दी सो कॉल्ड सिविल एरियाज, जैसा कि ये क्षेत्रीय केंद्र दिल्ली है। दिल्ली में 3 क्षेत्रीय केंद्र है, दिल्ली 1, दिल्ली 2, दिल्ली 3, ये नारायणा में स्थित हम लोगों का क्षेत्रीय केंद्र दिल्ली 3 है, ऐसे 56 क्षेत्रीय केंद्र है। इनके अलावा 11 क्षेत्रीय केंद्र एक्सक्लूसिवली फॉर डिफेंस पर्सनल है और पैरामिलिट्री फोर्सेस के लिए, कि उनमें जो काम करते हैं डिफेंस फोर्सेज में और पैरामिलिट्री फोर्सेज में, उसमें जो कार्यरत लोग हैं वो अपना उस स्पेसिफाइड रीजनल सेंटर में एनरोल कर सकते हैं। उसके साथ में अगर वो बहुत सारे लोग डिफेंस वाले होते हैं जो कि वहां से हट करके रेगुलर रीजनल सेंटर में भी एडमिशन लेना चाहे वो ले लेते हैं, लेकिन फॉर नॉन डिफेंस पर्सनल वो डिफेंस वाले रीजनल सेंटर में एडमिशन नहीं हम लोग उसको देते हैं। हमारे लिए वो सारे स्टूडेंट्स हमारे रेगुलर रीजनल सेंटर्स में आएंगे। तो चाहे आप दिल्ली में हैं, चाहे आप मुंबई में हैं, चाहे आप चेन्नई में हैं, चाहे सुदूर दक्षिण पोर्ट ब्लेयर में है या सुदूर उत्तर लेह लद्दाख में है, सभी जगह हमारे अध्ययन केंद्र हैं, सभी राज्यों में हमारे क्षेत्रीय केंद्र हैं, तो बिना किसी व्यवधान के आप अपनी शिक्षा जारी रख सकते हैं। दिस इज वन। नंबर 2, इसके साथ साथ में परीक्षा के लिए, जब परीक्षा होगी तो बहुत बार ऐसा होता है कि ये फ्लेक्सिबिलिटी अन्य विश्वविद्यालयों में नहीं होती है। आपको लगता है कि परीक्षा के समय, नॉर्मली हम लोग परीक्षा साल में 2 बार कराते हैं, दिसंबर और जून में, लेकिन ये कोरोना काल में थोड़ा सा समय बदल रहा है तो इस वजह से थोड़ा वो डिले हो रहा है। तो जब भी परीक्षा होती है, अगर आपको लगता है कि उस परीक्षा के दौरान में आप इस शहर में नहीं रहेंगे, दूसरे शहर में रहेंगे, आप परीक्षा वहां जा करके दे सकते हैं, तो ये फ्लेक्सिबिलिटी दी गई है। प्रैक्टिकल के लिए ये जरूर है कि जहां पे आप रजिस्टर्ड होंगे, जहां पे आप जिस अध्ययन केंद्र से जुड़ेंगे वहां से आप प्रैक्टिकल कर सकते हैं, लेकिन उसमें भी हम लोग ये फ्लेक्सिबिलिटी देते हैं। तो ये सारी जो फ्लेक्सिबिलिटी है उसका केवल एक उद्देश्य है कि आप किसी भी परेशानी के बिना या किसी विशेष परेशानी के बिना आप अपने कार्यक्रम को पूरा कर लें। तो ये एक बहुत यूनिक फीचर है हमारे यहाँ का,
जिसकी वजह से बहुत सारे छात्र छात्राएं हम लोगों से जुड़ते हैं जो कि नॉर्मल कोर्स में कन्वेंशनल यूनिवर्सिटी में या कन्वेंशनल सिस्टम में नहीं ये फ्लेक्सिबिलिटी मिल पाती है। इसका जो एक सबसे बड़ा और जो सपोर्ट है वो ये है कि हमारे यहाँ पे जिस प्रकार से पढ़ाया जाता है, जिस प्रकार से और एकेडमिक सपोर्ट दिया जाता है, वो भी बिल्कुल भिन्न है। जिसको हम लोग बोलते हैं कि हमारा जो पढ़ाने का तरीका है, हमारा जो स्टूडेंट्स को बताने का तरीका है, वो इज डिस्टिंक्ट एंड डिफरेंट। तो और उसी को हम लोग बोलते हैं मल्टीमीडिया अप्रोच ऑफ इम्पार्टिंग एजुकेशन। एक से अधिक माध्यम का हम इस्तेमाल करते हैं अपने छात्रों को, अपने लर्नर्स को पढ़ाने के लिए। और वो क्या एक से अधिक माध्यम है? पहला और सबसे मुख्य सपोर्ट जिसको हम बोलते हैं वो है हमारा स्टडी मटीरियल। प्रिंटेड स्टडी मटीरियल भी होता है और उसी का डिजिटाइज्ड वर्जन ऑफ द स्टडी मटीरियल इज आल्सो अवेलेबल ऑन द वेबसाइट। हम जो प्रोग्राम्स होते हैं हमारे, जैसे आप एमए हिस्ट्री में एडमिशन ले रहे हैं या बीकॉम में ले रहे हैं या बीए में ले रहे हैं या बीसीए में ले रहे हैं, एमसीए में ले रहे हैं, तो ये इसको हम लोग बोलते हैं प्रोग्राम ऑफ स्टडी। और इसके साथ साथ में जो हमारे सब्जेक्ट्स होते हैं हर प्रोग्राम, अगर हम मान लीजिए एमए इकोनॉमिक्स की बात करें तो एमए इकोनॉमिक्स में जो विषय होंगे उसमें माइक्रो इकोनॉमिक्स होगा, मैक्रो इकोनॉमिक्स होगा, इंटरनेशनल ट्रेड होगा, इंटरनेशनल मार्केटिंग होगा, इकोनोमेट्रिक्स हो सकता है, मैथमेटिक्स हो सकता है, स्टैटिस्टिक्स हो सकता है, डेवलपमेंट इकोनॉमिक्स हो सकता है, दीज आर ऑल द डिफरेंट सब्जेक्ट्स। तो ये जो सब्जेक्ट्स हैं उसको हम लोग कोर्स बोलते हैं। तो जो स्टडी मटीरियल हमारा होता है वो कोर्स वाइज हम लोग बनाते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं ब्लॉक। और हर ब्लॉक के कुछ चैप्टर्स होते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं यूनिट। वन ऑफ द मोस्ट डिस्टिंग्विशिंग फीचर ऑफ दीज स्टडी मटीरियल इज कि ये सेल्फ इंस्ट्रक्शनल होता है, कि कोई भी स्टूडेंट जब उसको पढ़ता है, देखता है, तो उसको लगता है एज ए टीचर इज बिल्ट इन टू दी स्टडी मटीरियल। और वो उसका एक ब्रॉड स्ट्रक्चर इस ढंग से होता है कि राइट फ्रॉम द वर्ड गो आप उसको भली भांति समझ लेते हैं। और उसका इंट्रोडक्शन होता है, फिर सेक्शन होता है, सब सेक्शन होता है, इस प्रकार से वो सब सेक्शन करते करते लास्ट में एक समरी दी जाती है। समरी के बाद नए टर्म्स जो यूज होते हैं उस यूनिट में, उस चैप्टर में, उसको बताया जाता है। फिर यूनिट एंड कुछ एक्सरसाइजेस दी गई होती हैं। तो ये सब जो चीज़ें दी गई हैं वो इस प्रकार से होती हैं जैसे कि छात्र किसी टीचर से बात कर रहा है, और जिस प्रकार से टीचर स्टूडेंट से कन्वेंशनल मोड में बात करता है या ऑनलाइन मोड में बात करता है, एग्जैक्टली वही भाषा, वही शैली का इस्तेमाल किया जाता है स्टडी मटीरियल में। और एक जो सबसे इसका एक और डिस्टिंग्विशिंग फीचर है कि हर स्टडी मटीरियल में व्हेन यू गेट द प्रिंटेड कॉपी ऑफ द स्टडी मटीरियल, लेफ्ट एंड राइट मार्जिन्स थोड़ा ज़्यादा होते हैं जिसमें कि आप अपने नोट्स बना सकते हैं। और जितने भी हमारे पास आउट स्टूडेंट्स हैं, जो हमारे एलुमनी हैं, वो ये कहते हैं कि इग्नू का स्टडी मटेरियल ऐसा है कि हमें कुछ और कंसल्ट करने की जरूरत नहीं है। उनको कहने के साथ साथ आपको मैं बताना चाहूंगा कि इग्नू को अपने उत्कृष्ट स्वाध्याय का जो मटेरियल है, सेल्फ स्टडी मटेरियल जो होता है या लर्निंग मटेरियल होता है, उसके लिए सेंटर ऑफ एक्सीलेंस का 2 बार अवार्ड मिल चुका है। बहुत सारे कार्यक्रम हमारे ऐसे होते हैं जिसको कि स्टूडेंट्स कन्वेंशनल सिस्टम में स्टूडेंट्स और टीचर्स दोनों इस्तेमाल करते हैं, एंड दैट इज व्हाट इज द मोस्ट डिस्टिंग्विशिंग फीचर ऑफ आवर स्टडी मटेरियल। तो ये एक सपोर्ट रहता है, और उस सपोर्ट के साथ साथ में स्टूडेंट को काफी हद तक उसका जो भी एकेडमिक रिक्वायरमेंट होती है वो फुलफिल होती है। उसके साथ साथ में जो दूसरा मोड आ जाता है वो होता है फेस टू फेस टीचिंग का या ऑनलाइन टीचिंग का, जिसको हम लोग काउंसलिंग सेशन बोलते हैं। थोड़े लिमिटेड नंबर ऑफ सेशन होते हैं बिकॉज आपका मेन सपोर्ट कम्स इन द फॉर्म ऑफ द स्टडी मटीरियल। तो वो जो स्टडी मटीरियल का सपोर्ट है उसमें भी जो बहुत सारी डिफिकल्टीज रह जाती हैं उसको हम रिजॉल्व करते हैं फेस टू फेस मोड या ऑनलाइन मोड में। तो स्टूडेंट्स को टीचर का सपोर्ट वहां पे मिलता है। इतने बड़े सिस्टम में, इतने बड़े मैकेनिज्म में आज की डेट में 40,000 से अधिक टीचर्स
अध्यापक हम लोगों से जुड़े हुए हैं जो विभिन्न संस्थाओं में हैं, विभिन्न विश्वविद्यालयों, डिफरेंट कॉलेजेस, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज, डिफरेंट इंस्टीट्यूशंस ऑफ हायर लर्निंग, दे आर ऑल एसोसिएटेड विद अस फॉर टीचिंग टू इग्नू लर्नर्स. दे आर द वंस हु आर टीचिंग ऑन ए रेगुलर बेसिस, वेदर ऑफलाइन और ऑनलाइन. इन द कन्वेंशन सिस्टम द सेम टीचर टीचेस द students of IGNU during weekends and holidays. इसका एक शेड्यूल बनता है, वो शेड्यूल के अनुरूप हम लोग वो बताते हैं और स्टूडेंट को ऑनलाइन लिंक दिया जाता है और स्टूडेंट अपना उसमें अटेंड कर सकते हैं. तो ये एक जो डिफिकल्टीज होती हैं उसको वो फेस टू फेस मोड में है और इसी में हम लोग थोड़ा सा स्टूडेंट को बताते हैं कि एक टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल हम लोग करते हैं क्रेडिट का. एक क्रेडिट इज इक्विवेलेंट टू 30 आवर्स ऑफ स्टडी इन IGNU. तो अगर कोई प्रोग्राम या कोई कोर्स जो है चार क्रेडिट का है तो उसके अंदर 120 घंटे का इनपुट स्टूडेंट से एक्सपेक्टेड होता है कि वो देगा. वो 120 घंटे का 10% जो है वो हम लोग काउंसलिंग सपोर्ट के माध्यम से देते हैं. तो स्टूडेंट्स को ये एक्सपेक्ट हम करते हैं कि दे कम प्रिपेयर्ड इन द क्लासरूम सिचुएशन एंड whatever difficulties they have, they get it resolved. This is something which is very important. And for us, we firmly believe that all the learners, those who join us, they are adult, mature learners. And it is their own strong willingness, strong desire, keen desire to improve their academic qualifications and professional skills. So, वो खुद से इतना मोटिवेटेड होता है, इतना ज्यादा कमिटमेंट होती है कि वो खुद से तैयार होकर के आता है. इसके साथ साथ में हम लोग जो तीसरा माध्यम है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, जिसको रेडियो के माध्यम से, टेलीविजन के माध्यम से और पिछले कुछ वर्षों में हम लोगों ने सोशल मीडिया में भी बहुत बड़े ढंग से, बहुत बड़े उससे स्टूडेंट को ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए, ऑनलाइन टीचिंग के लिए हमने उसका उस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया है. रेडियो में IGNU का ज्ञानवाणी का एक चैनल है, एफएम रेडियो स्टेशन, जिस पे नियमित हमारे कार्यक्रमों का प्रसारण होता है, 10 से 12 घंटे प्रतिदिन होता है. हर क्षेत्रीय केंद्र के लिए अलग अलग या हर क्षेत्र के लिए अलग अलग एफएम रेडियो स्टेशन हैं, लेकिन जो नेशनल नेटवर्क पे जाते हैं कई प्रोग्राम्स, वो भी छात्र अपना नियमित ढंग से सुन सकते हैं. उसका शेड्यूल हमारा एक इलेक्ट्रॉनिक मीडिया प्रोडक्शन सेंटर है, उसके माध्यम से इन कार्यक्रमों का संचालन होता है. इसी प्रकार से टेलीविजन के माध्यम से ज्ञान दर्शन एक अनूठी पहल है विश्वविद्यालय की, जिसके अंदर कि कार्यक्रमों का प्रसारण टेलीविजन के माध्यम से नियमित ढंग से कराया जाता है. इसमें वन वे वीडियो, टू वे ऑडियो होता है, स्टूडेंट्स को इंटरेक्ट करने की फैसिलिटी होती है, उनको टेलीफोन के माध्यम से हमारे टीचर से, हमारे एक्सपर्ट से वो इंटरेक्ट कर सकते हैं, कोई भी विषय के बारे में क्लेरिफिकेशन लेना है उसकी जानकारी हासिल कर सकते हैं और वो जुड़ते हैं. इसी को हमने और थोड़ा एक्सटेंड किया ऑनलाइन सपोर्ट के माध्यम से. ज्ञान धारा का एक चैनल है हमारा, उसमें भी हम लोगों कार्यक्रमों का प्रसारण करते हैं, तो सारा शेड्यूल हमारा अपलोड होता है. और उसके साथ साथ में फेसबुक के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से हम लोग अपने लेक्चर्स का, अपने काउंसलिंग का, अपने प्रोग्राम्स का रेगुलर टेलीकास्ट करते हैं या प्रसारण करते हैं. हमारे टीचर्स, चाहे वो इन हाउस टीचर्स हों, हमारे इंटरनल फैकल्टी, those who are working in different schools of study, which is about 21 schools of study, और वो जो टीचर्स हैं वो रेगुलरली हमारे स्टूडेंट्स को अपने कार्यक्रम के अनुसार वो कार्यक्रम वहाँ पे अपना लेक्चर देते हैं. और वो स्टूडेंट्स यूट्यूब पे भी उपलब्ध होते हैं, फेसबुक पे भी उपलब्ध होते हैं, और ये दोनों ऐसे माध्यम है जो कि एक बार जाता है तो उसको आप बार बार देख सकते. ये सबसे बड़ी सुविधा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की है, खास करके जब हम इन दो चैनल्स की बात करते हैं, फेसबुक की और यूट्यूब की. वंस इट गेट्स रिकॉर्डेड, इट इज अवेलेबल फॉर ऑल टाइम्स फॉर फ्री कंसल्टेशन. यू कैन कंसल्ट इट, यू कैन वॉच इट, यू कैन लिसन टू इट
any number of times, whatever you want. So this way, you know, we have been making an extensive use of the electronic media for imparting education to the learners. Likewise, we also have the practical components in different programs. तो वो practical component जो है हम लोग जो जिस प्रकार से देते हैं वो सारे practicals वैसे ही कराए जाते हैं जैसे कि regular mode पे कार्यक्रम को कराया जाता है, चाहे वो computer sciences के program हो, चाहे वो sciences के program हो, चाहे वो agriculture sciences के program हो, या ऐसे प्रोग्राम जहाँ पे प्रोजेक्ट हो, साइकोलॉजी का प्रोग्राम हो गया, फूड क्वालिटी पे बात हो गई, या डाइटेटिक्स की बात हो गई, किसी में जो भी प्रैक्टिकल कंपोनेंट है उसका प्रैक्टिकल हम उसी अनुसार उसी के अनुरूप करते हैं जैसे कि कन्वेंशनल सिस्टम में होता है। डिसर्टेशन जहाँ पे है उसके बारे में जानकारी पूरी दी जाती है, पूरा गाइडेंस दिया जाता है। प्रोजेक्ट वर्क जहां पे है उसकी जानकारी दी जाती है, उसको पूरा वो दिया जाता है। सो ऑल दोस थिंग्स आर वेल टेकन केयर ऑफ। इतना बताने का केवल एकमात्र उद्देश्य यही है कि किसी प्रकार का संशय किसी भी प्रोस्पेक्टिव लर्नर में ना रहे कि किस प्रकार से होगा। आज की स्थिति में हर चीज हम लोग प्रदान कर रहे हैं जिससे कि स्टूडेंट पूरी तरह से लाभान्वित हो सके और कभी भी किसी प्रकार की कोई कमी हम लोग नहीं आने देते उनके शिक्षा में। यही कारण है कि इग्नू के जितने भी कार्यक्रम हैं वो सभी यूजीसी द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हैं, वो सभी एसोसिएशन ऑफ इंडियन यूनिवर्सिटीज द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हैं, मिनिस्ट्री द्वारा, गवर्नमेंट द्वारा रिकॉग्नाइज्ड हैं। हमारे जो लर्नर्स होते हैं, जो पास आउट हैं, वो अच्छे गवर्नमेंट जॉब्स में जाते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग में जाते हैं, प्राइवेट सेक्टर में जाते हैं, हायर एजुकेशन में जाते हैं। हैविंग डन देयर प्रोग्राम ऑफ स्टडी फ्रॉम इग्नू, दे गो फॉर हायर स्टडीज इन द कन्वेंशनल सिस्टम, वेदर इट इज रेगुलर यूनिवर्सिटी और इंस्टीट्यूशंस लाइक IITs, IIMs, या विदेशों में भी हमारे छात्र छात्राएं जाते हैं। तो कार्यक्रमों की जो रिकॉग्निशन है, जो वैल्यू है, वो किसी प्रकार से किसी अन्य विश्वविद्यालय के कार्यक्रम से अलग नहीं है। हर प्रकार से आपको एकेडमिक इनपुट अच्छे से अच्छा दिया जाता है और हर प्रकार से आपको एकेडमिक सपोर्ट जो दिया जाता है दैट इज गिवन इन द बेस्ट पॉसिबल मैनर। तो जनवरी 2022 सत्र के लिए प्रवेश प्रक्रिया भी चल रही है और जो भी छात्र या छात्राएं हैं जो इच्छुक हैं अपने को एनरोल करने के लिए, मैंने जैसे बताया कि 40-45 से अधिक मास्टर डिग्री प्रोग्राम्स हैं, 25 से ज़्यादा बैचलर्स डिग्री प्रोग्राम हैं, डिप्लोमा के 55 से अधिक कार्यक्रम हैं, सर्टिफिकेट लेवल के अधिक से कार्यक्रम हैं, वो सब इस समय ऑनलाइन उपलब्ध हैं। आपको घर बैठे हुए कहीं किसी विश्वविद्यालय में या किसी क्षेत्रीय केंद्र में कहीं आपको फिजिकली नहीं जाना है, सिटिंग एट होम आप अपने कंप्यूटर पे लॉगिन कर लीजिए। आज की डेट में जब स्मार्टफोन है आप उसमें लॉगिन कर सकते हैं और लॉगिन करके सारा गाइडलाइन आप लोग एक बार पढ़ लें, समझ लें, देख लें क्या क्या आपकी आवश्यकताएं हैं, जो सर्टिफिकेट की जरूरत है, जिस लेवल के कार्यक्रम को अपनी आप ये जरूर देख लें कि आप जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं वो फुलफिल कर रहे हैं कि नहीं, उसको बहुत फ्लेक्सिबल रखा है हमने। वो चीजें आप करके फिर जो रिक्वायर्ड सर्टिफिकेट हैं, जो रिक्वायर्ड फोटोग्राफ्स हैं, जो रिक्वायर्ड आपका पेमेंट का मीडियम है, वो सारी चीजें आप तैयार करके रखें, यू गो ऑनलाइन और सारी चीजें आप कर सकते हैं। और आपको फैसिलिटेट करने के लिए क्षेत्रीय केंद्र का नेटवर्क है, जैसे हम लोग यहाँ दिल्ली क्षेत्रीय केंद्र नारायणा में स्थित है, नारायणा बिहार में। तो किसी प्रकार की अगर कोई आपको परेशानी होती है या कुछ होता है तो आप लोग आकर के हमसे संपर्क कर सकते हैं और हम आपकी पूरी सहायता करेंगे। ये बहुत अच्छा अवसर है और बहुत सारे स्टूडेंट्स इससे लाभान्वित हुए हैं और आगे भी लाभान्वित होते रहेंगे। तो यही मैं सभी से अपील करूंगा कि जनवरी 2022 सत्र के लिए आप एडमिशन लें और इसको
अच्छे से अच्छा करने की कोशिश करें, अपने जीवन को अच्छा करें, अपने को अच्छा करें, जिससे कि आपका स्वयं का जीवन, आपके परिवार जनों का, स्वजनों का, आपके समाज का और पूरे देश को हम आगे बढ़ा सकें। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों को, और इसको हम लोग आगे फिर चर्चा करेंगे। थैंक यू।